ये देखें डॉक्टर साहब, लकड़ी वाला चूल्हा है लेकिन इसमें फ़ैन लगा हुआ है और डिमर लगा हुआ है। कम ज़्यादा कर सकते हैं इसमें। देसी मुर्गी की कढ़ाई बन रही है। और इसमें लकड़ी कोयला जो भी डालना है डाल लें। और ये नीचे फ़ैन है और ये इसका कंट्रोल है।